मेरे प्यारे राजू जी, आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। तो चलिए शायरी को स्टार्ट करती हूँ। राजू जी मेरी आंखों में ना देखो, नींद चुरा लेंगे। कि राजू जी मेरी आंखों में ना देखो, नींद चुरा लेंगे। ना दिल के करीब आओ वरना मोहब्बत सिखा देंगे। इतना गहरा आपसे रिश्ता है हमारा, कि इतना गहरा आपसे रिश्ता है हमारा। ख्वाब में भी आए तो अपना बना लेंगे।